खूब खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, स्वस्थ रहिए। विष्णु बोल कैसे रहा हूँ हो? गुरुदेव। गुरुदेव करौली से आया हूँ मैं, करौली हिंडोन राजस्थान। करौली टू करौली। हाँ, आप ही के भवन से आया हूँ। खूब खुश रहिए। देखिए आपके तमाम सब रोग कष्ट जो हटाए गए। बाइपोलर डिसऑर्डर था, ब्रेन में मल्टीपल ट्यूमर बन रहे थे, अत्यधिक क्रोध आना, कॉन्स्टिपेशन रहना, अपच की स्मृतियाँ थी, एसिडिटी बनना, भूख कम लगना, शरीर में अकड़न जकड़न रहना, बुद्धि जो है बंधी रहती थी, डिप्रेशन था, उलझन बेचैनी घबराहट रहना, अपराध कराने वाली अपराधी की स्मृतियाँ थी, छाती में भारीपन महसूस होना, लीवर में गांठें बन रही थी, हत्या आत्महत्या के विचार आना, कामुक विचार आना, नकारात्मक विचार आना, निर्णय लेने में असमर्थ थे, गॉल ब्लैडर निष्क्रिय हो रहा था, कैंसर की स्मृतियां थी, कोलोन में, अंडकोश में, गुदाद्वार में, रीढ़ की हड्डी में और प्रोस्टेट में। ये सब खत्म अब हुआ। ये ये सब सब आपने किडनी खत्म कर आपका दी। डैमेज हो रहा था। ये सब आपने खत्म कर दी होंगी महाराज जी। आप ये बताई इसीलिए जा रही हैं हाँ जी। कि ये सब नष्ट की गई हैं। जी जी। अब मैं अच्छा, थोड़ा आपसे टाइम लेके बात करना चाहता हूँ, थोड़ा सा टाइम दे दीजिए। बताइए। एक्चुअल मुझे मेरे शरीर में जो है वो बस डायबिटीज ही थी। अब बाकी और भी सारी बीमारियों का मुझे बिल्कुल पता नहीं था। अब जो मैं आपसे मेरे बारे में आया हूँ जानने के लिए, मेरे डीएनए में मैंने 5 लोगों को जोड़ा हुआ है घर के। तो पिछले 6 महीने से क्या है कि मेरा मतलब बहुत ही ज़्यादा हर मेरे पूरे व्यापार में पूरी तरह से नष्ट हो गया। और मेरी बात पहले सुन लेना है पहले। और एक मेरा पुजारी का सपना मेरे मन में आया था, तो उसने बोला मेरे को कि ये सारा काम वाम बंद कर दो, तो ये नष्ट कर दूंगा, बर्बाद कर दूंगा। अब स्थिति ये हो गई मेरी कि मैं पूरी तरह से बर्बाद हो गया। ठीक है। और इतना मूड पे कर्जा ले लिया मैंने कि जिसकी कोई सीमा नहीं है। और एक दिन मंदिर में दर्शन करके मैं कोई गलत स्टेप लेना वाला था उसी रात। कभी ईश्वर की कृपा थी कि मतलब मैंने यहाँ का कभी स्थान नहीं देखा था महाराज जी, ना मैंने आपका कभी नाम सुना था। उन्होंने सपने में बोला है कि करौली सरकार के यहाँ चले जाओ कानपुर। किसी ने बोला, कोई भाई आई थी मेरे सपने में। फिर मैंने देखा कि वास्तव में ये चीज़ है, तो फिर मैं यहाँ आया हूँ। अब आप भगवान के द्वारा भेजा अच्छा, गया हूँ मैं। अब आप देखो, अब बस आपको आप हत्या हत्या करने का, आत्महत्या कोई विचार आ रहे हैं? वो सब तुम्हारी मैं बता तो रहा हूँ। मुझे खाली मेरी शरीर में जो बीमारी थी वो डायबिटीज की थी। ठीक हाँ। है। अब मेरी जो परेशानी है, जिस वजह से मैं परेशान हूँ, उसको आप दूर करिए। किसी का कुछ किया हुआ है क्या है, मतलब जिस तरीके से ऐसा है। मैं नहीं चाह रहा हूँ तब भी नुकसान हो रहा है, और चाह रहा हूँ तब ऐसा भी नुकसान हो रहा है ऐसा मतलब। है। ऐसा है कि आपको कोई डायबिटीज नहीं है, पहली बात। डायबिटीज 6 साल अब नहीं होगा अब। मैं कह रहा हूँ आपको डायबिटीज थी ही नहीं, मैं ये कह जी रहा हूँ। चलो। आप नकली दवा खा रहे थे। अच्छा, डॉक्टर आपको जबरदस्ती दवा चबवा रहे थे बैठे बैठे। तो डायबिटीज मेरी आज तक कंट्रोल नहीं हुई है। पहले बात को ध्यान से सुनो जो हम कह रहे हैं। हाँ हाँ। मैं कह रहा हूँ आपको डायबिटीज है ही नहीं। अच्छा आप जबरदस्ती की दवा खा रहे हो डायबिटीज की। अच्छा। आपकी इंसुलिन ऑलरेडी बढ़ी हुई है हाँ हाँ। और दवा खा के और बढ़ा रहे हो। अच्छा। समझ रहे हैं? पागल बना रही दवा आपको, दिमाग खा गई दवा आपका, बुद्धि खा गई, हार्ट लीवर किडनी सब डैमेज कर रही थी, आंखें आंखें सब डैमेज हो रही थी, चलो ये तो डायबिटीज पागल बना रही थी। चलो ये तो डायबिटीज का मैटर हो गया। अब ये समस्या ये है कि घर में सब लोग परेशान है, सब लोग मतलब एक क्या ही बात बीमार तो पड़े टिके हुए रहो हैं। भाई। आप तो पटरी छोड़ देते हो, अरे दूसरे तो लाइन चले जाते हो। मैं टोटल आप परेशानी बता अपने रहा हूँ। अभी कह रहे थे आप कुछ नहीं है, शुगर है तो शुगर पे बने रहो, फिर उसी पे चर्चा कर लो। चलो, एक पे ही रहो। आप तमाम चीजें ट्रैक चेंज कर देते हैं आप, फिर मजा नहीं आता। पहले मैं परेशान इतना हो गया हूँ कि मतलब मैं बताऊँ किस बीमारी को बताऊँ इसीलिए आपको? कह रहे हैं आप पागल हो गए थे, तो वो पागलपन की स्मृतियां भर गई थी आप में। आप तो जिंदा हो किसी अच्छे कर्म से अपने, नहीं तो मर गए होते। तो मैं बताया तो था, मैं कोई गलत स्टेप लेने वाला था, उसी इसीलिए टाइम ईश्वर ने सपने में दे दिया। ये आपके परिचय में लिखा है ना, पढ़ा नहीं आपने, ध्यान से सुना नहीं ना। क्या लिखा है, पढ़िए। गोला खींच दिया देखो अभी। हत्या आत्महत्या के विचार आते थे, नकारात्मक विचार आते थे, डिप्रेशन था, उलझन बेचैनी थी, घबराहट बनी रहती थी और अपराध कराने वाली स्मृतियां थी। ठीक है ना? तो अब ऐसा हो रहा था, अब आप बिल्कुल टनाटन खड़े हो, साफ शुद्ध। अब आपको लग रहा है हमें अपना काम करना है और जम के काम करेंगे अपना, अब कोई हमें नीचा नहीं दिखा सकता। ऐसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है अब? महाराज जी यहाँ आया मैं, मैंने यहाँ से भी मैं काम किया तो यहाँ भी मुझे बहुत लॉस हो गया। अब कुछ ना कुछ डंडा है मेरे ऊपर। अब वो आप नष्ट करिए कुल मिला के। आपकी शरण में हूँ यहाँ मैं। क्या लॉस हो गया? मेरे व्यापार में लॉस हो गया। अच्छा, आज ही लॉस हो गया सब? हाँ कल हो गया था, आज तो मैं सुबह से बैठा हूँ ना। क्या लॉस हुआ?
मोटा लॉस हो गया था व्यापार में, धन का लॉस हुआ है और क्या हुआ है। क्या लॉस हो बताओ? 6 लाख रुपए का लॉस हो गया था यहाँ। लॉस हो गया? हाँ और कब इन्वेस्ट किया था पैसा? जी, वो पैसा कब इन्वेस्ट किया था इसमें लॉस हुआ? परसों परसों लॉस परसों का आया हुआ था। किया। अच्छा, और दरबार में हवन कब किया अनुष्ठान? हवन मैंने कल किया है, तो कल से तो तो मैं कुछ फिर किया ही परसों वाले से क्या लेना देना हमें? आप कराओ लॉस, देखें लॉस। नहीं। अब कुछ अगर आपको दिख रहा है तो उसे नष्ट करिए मेरे पैसे। सब नष्ट हो गया, कुछ बचा नहीं। अब आप बचे हो, आप सुरक्षित रहो, लेपन करना 6-8 महीना बेटा सिर पे, और कल महाहवन करना। अच्छा, अभी आपको बताएंगे।